दोस्तों आप इसका साउंड सुन सकते हो, कितना प्यारा साउंड आता है इसका। देखो नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू वरारी मोटर्स। दोस्तों आज हम बात करेंगे मैंने एक नया गैजेट ख़रीदा है। बेसिकली आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा। तो भी वो टीवीएस की तरफ से जो गोल्ड आता था, टीवीएस गोल्ड कीबोर्ड, अब वो आया टीवीएस प्लेटिना वायरलेस में आ गया। तो जैसा कि मैं एक बार ये प्रोडक्ट दिखा देता हूँ, इस तरीके से आया है ये। इसके साथ में ये पूरा वायरलेस है। इसकी एमआरपी लगभग है 3695। मुझे ही पड़ा है 2900 रुपये में। ऑफलाइन मैंने परचेज़ किया था, मैंने ऑनलाइन का कोई यूज़ नहीं किया। पर दोस्तों वैसे ये पूरा टीवीएस गोल्ड ही है वैसे, बस का नाम चेंज करके कर दिया गया ये टीवीएस प्लेटिना। और ये वायरलेस में आता है, मेरे को वायरलेस में चाहिए था। और ये डिट्टो वैसा ही है जैसा आप लोगों ने देखा है टीवीएस गोल्ड। तो एक बार अपन इसकी अनबॉक्सिंग कर देते हैं। मैंने इसकी अनबॉक्सिंग वैसे कर दी है वैसे। एक बार आपको मैं जनरली दिखा देता हूँ कि क्या क्या है। तो आइए अपन एक बार बॉक्स पे आते हैं। तो गाइस अपन इसकी अभी जनरल अनबॉक्सिंग करते हैं। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। इस तरीके से ये अपना ये प्रोडक्ट आता है, टीवीएस प्लेटिना गोल्ड ही बोल दो एक तरीके से। ये इसकी एमआरपी है टीवीएस की तरफ से। बहुत ही बढ़िया कीबोर्ड है, आप सभी जानते हो। अगर जो टीवीएस गोल्ड यूज़ कर चुके हैं उनको तो पता ही है कि क्या चीज़ है। और बेसिकली आपको एक बार मैं दिखा देता हूँ अनबॉक्सिंग करके। दोस्तों साथ में अपन को ये कुछ इस तरीके से अपना ये कीबोर्ड है, इस तरीके से। ये बिल्कुल ही टीवीएस गोल्ड है, मैकेनिकल, लेकिन और ये वही है। बस में क्या है, आप ये छेद देख पा रहे होंगे, ये होल, क्योंकि पहले जो वायर में आता टीवीएस गोल्ड, अब ये बेसिकली प्रोडक्ट वही है, बस इसकी वायर निकाल के इसमें सेंसर लगा दिया गया है जो भी आता है अपनी फ्रीक्वेंसी। और ये टीवीएस की बैजिंग प्लेटिना भारत। और साथ में एक तरीके से ये गेमिंग माउस है। मुझे फ़ायदा तो पड़ा क्योंकि मैं गेमिंग माउस लेता तो कम से कम अप्रोक्स 2 से 3 हज़ार का पड़ता, अप्रोक्स 1500-2000 का पड़ता। लेकिन इसमें वही फ़ीचर वैसे ही सारे मिल गए हैं बेसिकली। मैंने ऑफलाइन में देखा था टीवीएस अपना ये गोल्ड जो आता है कीबोर्ड, वो अप्रोक्स 2200 रुपये का ऑफलाइन था। ये 2900 का मिला। 700 रुपये दे के भी अगर ये चीज़ मिल रही है तो बहुत अच्छा है, एडवांटेज है। साथ में मिलता है इसमें तुमको एक टीवीएस का रजिस्ट्रेशन वारंटी कार्ड, जो कि ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी दोस्तों बिल्कुल ही कीबोर्ड वैसा ही है जैसा हम देखते हैं टीवीएस गोल्ड। तो दोस्तों कमेंट डाउन करके बताइएगा ये कीबोर्ड कैसा है, कैसा लगा आपको। और कुछ और भी जानकारी चाहिए होगी तो मैं ज़रूर बता दूँगा एक और बार इस कीबोर्ड के बारे में। मैं फीडबैक रिव्यू भी दे दूँगा, मैं आपको फीडबैक रिव्यू दे दूँगा इस कीबोर्ड का कि कैसा चल रहा है। बाकी मुझे तो ये बहुत ही, मेरा एक तरह से एक चाइल्डहुड ड्रीम होता है ना, जैसे कि हाँ भाई एक कीबोर्ड होना चाहिए प्रोफेशनल वाला, मैकेनिकल। तो वो ये है कीबोर्ड जो अभी आप देख रहे हैं मेरे सामने। गाइस इस कीबोर्ड के साथ में एक और फीचर मैं बताना भूल गया कि इसमें अपन को मिलता है लो बैटरी इंडिकेटर। बैटरी लाइफ बता देता है कि इसमें कितनी आ जाती है। यहाँ पे ब्लू कलर लाइट जलती है इस जगह पे जब हम ये कैप्स लॉक और नम लॉक दबाते हैं तो। और इस कीबोर्ड में सबसे अच्छी बात ये है कि हमें 4 AAA बैटरी मिलती है, 2 इसके लिए और 2 अपने इस माउस के लिए मिल जाती है। मैं आपको एक बार एक माउस खोल के दिखाता हूँ इसमें तो किस तरह से बैटरी डाली जाती है। इस तरह की हमें 2 बैटरी इसमें डाल रखी है, 2 बैटरी मैंने इसमें डाल रखी है। इसका भी एक बार दिखाता हूँ, लेकिन इसमें क्या है, स्क्रू ड्राइवर लगता है। मैं वही बस दिखा देता हूँ, पीछे इसका बैक साइड दिखा देता हूँ। ये देखिए 2 बैटरी इसमें और 2 बैटरी इसमें। ये अपना टीवीएस की तरफ से ये वाला कीबोर्ड है। तो दोस्तों कमेंट डाउन करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कीबोर्ड कैसा लगा। कि क्या आपको, मैं ऑनलाइन लिंक डाल दूंगा क्योंकि मेरे को मिल नहीं रही थी इसकी ऑनलाइन लिंक, क्योंकि मैं बहुत जगह ढूंढा, गूगल पे ढूंढा, मुझे मिल नहीं रहा था टीवीएस का कीबोर्ड ये। लेकिन अब मुझे ऑफलाइन ही मिल गया, जो कि बहुत ही अच्छी बात है और काफ़ी रीज़नेबल रेट में मिला है। ऑनलाइन तो ये नॉर्मल यूएसबी केबल वाला कीबोर्ड 2800 रुपये का आ रहा है, लेकिन ये काफ़ी मुझे बजट रेंज में 2900 रुपये में ये कीबोर्ड प्लस माउस मुझे मिल गया ऑफलाइन।
तो कमेंट डाउन करके ज़रूर बताइए कीबोर्ड कैसा लगा, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।